हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने iQOO 11 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो है स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले तो करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो सबसे नीचे जो स्पीकर होता है ना, काफ़ी लंबे समय से हम अपने फ़ोन को यूज़ करते हैं तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर के इन होल्स में जो है ना धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड में जो है दिक्कत आती है। तो आपको ये जो स्पीकर है ना अच्छे से साफ़ कर लेना, हल्के हाथों से साफ़ करना है, ठीक है ना। यहाँ पर दोस्तों आपको ज़्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगाना है, जिसकी वजह नहीं तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर है ना, इसके अंदर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर बिल्कुल ख़राब हो सकता है। तो आपको इसे हल्के हाथों से साफ़ करना है, ठीक है ना। अब दोस्तों इसके बाद आपको जो है ना एक काम और करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट कैसे करेंगे? देखिए, मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन है, पावर बटन को आपको ऊँगली से दबा के रखना है। तो स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा छोटा-सा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिल जाएगा। आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद जो ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कोई कमी होती है तो वो कमी दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है? मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, ठीक है ना, मोबाइल फ़ोन नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है और स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम होती है। ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है दूर हो जाती है रीस्टार्ट करने से, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको कुछ छोटे काम और करने हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका जो है ना चेक करना है कि आपके जो मोबाइल फ़ोन का जो ब्लूटूथ है किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। अगर कनेक्टेड होता है ना तो भी आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की साउंड की आवाज़ नहीं आती स्पीकर में से, ठीक है ना। अगर कनेक्टेड है आपका ब्लूटूथ किसी दूसरे डिवाइस के साथ तो आपको इसे ब्लूटूथ को बंद कर देना है, ठीक है। और आपको ये भी चेक करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है कहीं साइलेंट मोड पे एक्टिवेट तो नहीं है। साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो उसे आपको हटा देना है, ठीक है, बंद कर देना है साइलेंट मोड को। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक चीज़ और चेक करनी है कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना एयरप्लेन मोड कहीं चालू तो नहीं है। स्टेटस बार में आपको चेक करना है कि एयरप्लेन मोड आपका अगर चालू होगा ना तो इससे भी आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको एयरप्लेन मोड बंद कर देना है। इसके बाद आपको एक चीज़ और चेक करनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग होती है। डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग अगर चालू है ना तो आपको इसे भी बंद कर देना है। अगर आपको डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग यहाँ पे नहीं मिलती है ना स्टेटस बार में, तो आपको करना क्या है, मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग मिलेगी, इसे टैप करना है। तो इसके अंदर आपको है ना ये डू नॉट डिस्टर्ब के ऑप्शन के सामने वाला बटन अगर आपका चालू है तो आपको इसे बंद करके रखना है, ठीक है ना। ब्लैक कलर में ऑफ रहना चाहिए, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको दो तरीके बता दिए डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग को बंद करने की, ठीक है ना। तो ये छोटी छोटी बातें भी आपको ध्यान रखनी है, जिससे क्या होता है ना आपके मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है, ठीक है ना। तो ये सब काम आप कर लेने हैं। इसके बाद दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार जो है ना सिस्टम अपडेट चेक करना है कि वो सिस्टम अपडेट है या नहीं है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कैसे चेक करेंगे? देखिए, आपके मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको पहले चालू करना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो अपडेट कर देना है, तो आपका सिस्टम अपडेट हो जाएगा, तो आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रीसेट कर देना है। कैसे करेंगे? देखिए, मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे ये सिस्टम का ऑप्शन सिलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये इरेज ऑल डेटा टैप करना है। इससे क्या होगा, इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे तो आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपकी स्पीकर की जो साउंड की समस्या है वो दूर हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपको रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये है कि आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है वो सारा डेटा आपको किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लेना है। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड भी आपको लिख के रख लेना है, पहले से नोट करके रख लेना है, ठीक है ना। ये दो काम आपको पहले कर लेने हैं, उसके बाद आपको जो है इस फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। ये सारे प्रोसेस आप यूज करिए तो आपके स्पीकर की साउंड की जो समस्या है वो दूर हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है? देखिए, आपको अपने मोबाइल फोन को जो है ना अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर ले जाना है, ठीक है। वहां पर आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे, क्योंकि हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है ना। तो अगर मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत है जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को सर्विस सेंटर ले जाना ही पड़ेगा, ठीक है ना।